अस्सलाम वालेकुम, वेलकम बैक एक नए वीडियो के साथ। मैं मोहम्मद तारिक, आप देख रहे हैं हमारा यूट्यूब चैनल। उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो माशाल्लाह चलते हैं अपने ब्रीडर सेटअप की तरफ, जहां पर हमारे सारे कबूतर जो है ना वो मौजूद हैं, ब्रीडर कबूतर। देखते हैं किस कबूतर ने अंडे दिए हुए हैं और किसने जो है ना वो बच्चे निकाले हुए हैं और किसके बच्चे जो है ना वो बड़े हो चुके हैं। तो माशाल्लाह ये देखें, पहला जोड़ा खाल कबूतरों का, तो इसके दो बच्चे हैं, एक बड़ा है एक थोड़ा छोटा है। दरअसल कुछ बच्चे जो है ना वो तेज़ रहते हैं, जिसकी वजह से वो ज़्यादा खुराक खाने की वजह से बड़ा छोटे हो जाते हैं सहज इनके। तो माशाल्लाह ये देखें, ये ब्लैक कारबलाई के जोड़ा है हमारे पास। ये फर्स्ट टाइम एग लैंड करेगा, इंशाल्लाह कुछ दिनों तक इसके अंडे जो है ना आने वाले हैं, क्योंकि मेल जो है ना वो मस्ती में है। और उसके बाद जो है ना ये वाला जोड़ा हमारा जो है ना लाल शराजी है, पामोज, जिसके पाँव के ऊपर बड़े बड़े बाल रहते हैं। तो माशाल्लाह इसने भी दो अंडे दिए हुए हैं। तो पहले भी इनका एक जोड़ा जो है ना वो बाहर निकल चुका है बच्चों का, अभी जो है ना दोबारा से ये एग लैंड किए हुए ही है। तो इसी तरीके से साथ वाले केज में चेक करते हैं, तो यहाँ पर देखें हमारा सादा वाला जोड़ा है। तो इसको इसलिए रखा हुआ है कि जैसा कि कोई अच्छे जोड़ा जो है ना अंडे देता है, तो वो अंडे उठाकर हम इसके नीचे रख लेते हैं, तो ये बच्चे निकालता है। उसके बाद जो है ना ये एक आगे एक हमारा केज है, तो इसके नीचे भी माशाल्लाह हमने अंडे रखे हुए थे। अंडे रखे क्या, अंडे थे इसके नीचे। तो पहले इसने दो बच्चे निकाले हुए हैं, अभी वो बच्चे इन्हीं के साथ हैं, ये वाला। और अभी जो है ना फिर फीमेल अंडों के ऊपर बैठी हुई है। तो अभी बच्चे जो है ना इसके बाहर निकल जाते हैं। अभी आपका डोर इसका खोल के देखते हैं, तो आपके सामने जो है ना ये बाहर निकलेंगे। तो बाकी माशाल्लाह नीचे भी हमारे पास बने हुए हैं केज, वहाँ पर भी कबूतर बैठे हुए हैं माशाल्लाह। तो ये देखें यहाँ पर ब्लैक चप है, तो इसका एक बच्चा निकला हुआ है और माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त है, अच्छी ग्रोथ में है। तो इसी तरीके से साथ वाले केज भी जो है ना वो भी आप दोस्तों के साथ शेयर करते हैं। तो ये कारोबार जो है ना वो बहुत ही ज़बरदस्त है, इसके ऊपर आप लोग जो है ना काम किया करें। तो ये देखें माशाल्लाह, एक जो है ना मेल हमारे पास कोकी का है और एक लाल काल में है। तो ये भी जोड़ा है, इंशाल्लाह कुछ दिनों में अंडे देने वाला है। और उसके साथ साथ फिर ये सादा वाली फीमेल हमारे पास जो है ये अंडों के ऊपर बैठी हुई है। तो बाकी इसके दूसरे जगह पर इनका एक मेरे ख्याल में बच्चा भी है, वो भी मैं आपको दिखाता हूँ। ये देखें माशाल्लाह वाइट कलर में बहुत प्यारा सा बच्चा है। तो आज चलते हैं, सारे कबूतरों को परिंदों को बाहर निकाल कर देखते हैं। तो माशाल्लाह ये देखें, ये जो है ना कबूतर वो केज वाले भी हैं, और साथ में जो बड़े रूम के अंदर कबूतर हैं वो भी सारे बाहर आ चुके हैं। तो इनके साथ साथ हमारे पास जो चकोर हैं, बतखें हैं, मुर्गियां, माशाल्लाह बहुत अच्छी तरीके से हमने जो है ना पोल्ट्री का काम किया हुआ है। इसी तरीके से आप लोगों ने भी पोल्ट्री का काम करना है, इसके ऊपर आप लोगों ने थोड़ा एक्सपीरियंस आपको लेना चाहिए, इसके ऊपर काम करना चाहिए। माशाल्लाह पोल्ट्री का कारोबार बहुत ही ज़बरदस्त है, जहाँ पर हम अपने कबूतरों का शौक करते हैं, उसी के साथ साथ हम असील का शौक भी कर सकते हैं। और मुर्गियों में बहुत सारी क्वालिटियाँ हैं अच्छे अंडे देने वाली, यानी ज़्यादा अंडे देने वाली। और कुछ मुर्गियाँ गोश्त के हिसाब से हैं। कोई भी आप अपने घर में रख सकते हैं, इनसे अंडे हासिल कर सकते हैं, इनके गोश्त जो है ना वो हम सेल परचेज भी कर सकते हैं। माशाल्लाह ये देख सकते हैं किस तरीके से हमारे पास जो है ना वो छोटे छोटे बच्चे मुर्गियों के। तो हमारे पास ये मुर्गियों के बच्चे भी माशाल्लाह जो है ना अच्छी ब्रीड में हैं, अच्छी क्वालिटी में हैं। और उसके साथ साथ ये हमारा सील का एक पेयर है। तो माशाल्लाह आप लोगों ने कारोबार को कारोबार समझकर करना है। ये मुर्गी का कारोबार कुछ छोटा सा कारोबार नहीं है, माशाल्लाह बहुत ही हैवी कारोबार है। तो जैसा कि मुर्गी फार्म में बहुत सारी अक़साम आ जाती हैं मुर्गियों की, जैसा कि हमारे पास ये कंधारी चूज़े आपको नज़र आ रहे हैं चीने से, और उसके साथ साथ जो है ना हमारे पास गोल्डन मिस्री के भी हैं। और उसके बाद जो है ना सील के चूज़े भी हमारे पास निकले हुए हैं माशाल्लाह बहुत ही ज़बरदस्त। और उसके साथ साथ जो हमारे चकोर हैं ये भी अंडे दे रहे हैं इंशाल्लाह।
चकोर के अंडे हमने मुर्गी के नीचे रख दिए हैं। इंशाल्लाह वो भी बहुत जल्द जो है ना बच्चे निकलेंगे इंशाल्लाह। अभी गर्मी बहुत ज़्यादा है, रखने नहीं चाहिए थे हमें, लेकिन कोई इतना मसला नहीं है क्योंकि चकोर अगर अंडे दे रही है तो समझे उसके बच्चे भी निकल सकते हैं।